Lucknow, like many other cities in Uttar Pradesh, is facing critical, severe air pollution levels at the moment. Schools and colleges, though, continue to remain open. Many would call it a shocking decision by the government. But these children and their teachers have to bear the brunt of that at the moment. These are all children of class 5. And this is a government school in the heart of Lucknow. It's one of the better run schools of the UP government and the Lucknow administration in this city. बेटा आपका नाम क्या है? दीपाली पाल। दीपाली, कहाँ रहती हैं आप? मार्टिन पुरवा। कैसे आती हैं वहाँ से यहाँ आप? सर पैदल आते हैं। पैदल आते हो बेटा? तो आजकल बताओ, ये जो हवा है इसकी वजह से कोई दिक्कत हो रही है? यस सर, अभी दिवाली आई थी तो लोगों ने पटाखे जलाए थे जो जिनका धुआं सर हम लोग के लिए हानिकारक हो सकता है। तो वो पटाखों से मैम सर अभी धुंधला धुंधला है तो लोग आते हैं तो आँखों में जो मैम सर उलझन सी होती है और मैम लोग कहते हैं कि मास्क लगा के आया करो, अगर नहीं है तो हैंकी लगा के आया करो। तो बेटा तुम मास्क या हैंकी कुछ लगाते हो आते वक्त? यस सर। लगाते हो? अच्छा, घर पे कोई तुमको समझा रहा है इसके बारे में या तुम्हारे टीचर्स तुमको समझा रहे हैं कि ये जो प्रदूषण हो रहा है इससे कैसे निपटा जाए? मैम हमारी कहती हैं कि अगर प्रदूषण हो रहा है तो उसका पन्नी का यूज़ नहीं करना चाहिए और पन्नी मतलब जलाना भी नहीं चाहिए और मतलब आते समय मुंह पे मतलब हैंकी रख के आना चाहिए। अगर हैंकी भी नहीं है तो मास्क खरीदना चाहिए, मास्क लगा के आना चाहिए और आँख में जब आते हैं तो आँख में जलन सा होता है। तुम्हारे मम्मी पापा क्या करते हैं बेटा? मम्मी पापा कहते हैं कि बाहर खेलो तो चप्पल पहन के खेलो। अच्छा। और मतलब कि बाहर मतलब नंगे पैर मत जाओ, मतलब प्लास्टिक है, प्लास्टिक का यूज़ भी मत करो। तो वो करते क्या बेटा, क्या काम करते हैं? मम्मी नहीं है। अच्छा। पापा हैं। अच्छा, पापा घर बनाते हैं। घर बनाते हैं तो वो भी तो उनको भी तो तकलीफ हो रही होगी जब इतने बाहर जाके, उनका तो बाहर का ही काम है, मतलब बाहर जाके करते होंगे तो उनको भी तो तकलीफ हो रही होगी थोड़ी। यस हो रही है। और बेटा तुम्हारे घर में लोग क्या करते हैं, मम्मी पापा क्या करते हैं? मेरी मम्मी वहाँ सिविल की तरफ लोन का काम करती हैं ऑफिस में और मेरे पापा सिक्योरिटी गार्ड लामार्ट स्कूल में। So I think it's interesting to get this perspective from the students, but the teachers are suffering too, you know. I mean, look at these medicines. This is the teacher here in charge, and she's the one teaching these students coming to school every day despite these pollution levels, and all of these medicines on our counter are testimony to the fact, to the kind of pollution levels in the city. Ma'am, could I have your introduction? आपका नाम क्या है? ज्योति तिवारी जी। ज्योति जी, जस्ट वांट टू आस्क यू, मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि मैंने देखा ये 4 दवाइयाँ तो आपकी टेबल पे रखी हुई हैं, कैसे आप लोग डील कर रहे हैं इस पोल्यूशन से? मुझे बहुत दिक्कत होती है सांस लेने में और तब मुझे बहुत प्रॉब्लम हो रही है तो मैं मास्क लगा रही हूँ